अस्सलाम वालेकुम भाई। ये ओपल पाइड का चिक्स फॉर सेल है। माशाल्लाह से पूरे हेड में इसके पाइड आ गए। हेड क्लियर कर रहे हैं और इसके पैंट जो है वो 90% 95% वॉश है। ये आपको मिल जाएगा। ओपल पाइड टू ओपल पाइड से निकला है। माशाल्लाह से एक्टिव है, सारी चीज़ें बेहतरीन है। पित्तल बनाया सोना बन सा